Hi friends, I am Dr. Mayank Puskar, a sports physiotherapist, and welcome to my YouTube channel Physio Mayank. आज मैं स्पाइनल एडजस्टर प्रो के बारे में बात करने जा रहा हूँ और उसकी अनबॉक्सिंग करेंगे। स्पाइनल एडजस्टर जो है उसको अनबॉक्सिंग करेंगे और ये हमारा जो है कायरोप्रैक्टिक एडजस्टर होता है जो कि यूजुअली जो स्पाइन की जो अलाइनमेंट है उसको ठीक करने के लिए हम लोग इसे यूज़ करते हैं। और ये जो एडजस्टर है ये टोटल 50 to 300 न्यूटन फोर्स के साथ आती है। इसमें टोटल 6 लेवल ऑफ पावर है और इच लेवल में 50 न्यूटन्स की फोर्स होती है। सो अकॉर्डिंगली हम लोग इस पावर को सेट कर सकते हैं। जिस भी लेवल के लिए यूज़ करना है, सर्वाइकल के लिए अलग पावर होंगे, थोरेसिक के लिए अलग पावर यूज़ करते हैं और लंबार के लिए डिपेंडिंग ऑन जो है अलग फोर्स और पावर यूज़ करते हैं। सो दिस इज़ द एडजस्टर गन और लाइक एडजस्टर प्रो भी बोलते हैं इसको, एक्टिवेटर भी बोलते हैं, स्पाइनल एक्टिवेटर गन भी बोलते हैं। बेसिकली ये जो आती है ये 4 डिफरेंट अटैचमेंट के साथ आती है, 1 2 3 4, जिसमें आप ये जो देख रहे हैं जिसे हम ए प्रीफिक्स भी बोलते हैं। और बेसिकली ये ए प्रीफिक्स जो है यूनिलेटरल एडजस्टमेंट के लिए यूज़ करते हैं, मेनली फॉर द सर्वाइकल स्पाइन, जिसमें कि ट्रांसवर्स प्रोसेस पे स्मॉल लो एम्पलीट्यूड फोर्स जनरेट करती है, थर्स्ट जनरेट करती है। देन वी हैव गॉट दिस टी हेड, और टी हेड जो है इसे हम लोग यूज़ करते हैं मेनली यूनिलेटरल। आपको अगर जनरलाइज एडजस्टमेंट की ज़रूरत है तो आप जो है जनरलाइज मल्टीपल लेवल पे यूज़ कर सकते हैं। सो अकॉर्डिंगली जो है व्हाट वी कैन डू इज़ लाइक वी कैन यूज़ दिस, ओके। देन वी हैव गॉट द स्मॉल यू हेड। स्मॉल यू हेड जो है थोरेसिक एरिया में यूज़ करते हैं, थोरेसिक एरिया के एडजस्टमेंट के लिए यूज़ करते हैं। इट हैज़ गॉट 2 हेड, तो एक सेम टाइम में हम लोग क्या कर सकते हैं, बायलेटरली जो है एडजस्टमेंट कर सकते हैं। एंड देन द फोर्थ वन और द लास्ट वन इज़ द लार्ज यू शेप, जो कि मेनली हम लोग यूज़ करते हैं लंबार और जो है पेल्विस एरिया एडजस्टमेंट के लिए। सो व्हाट वी कैन डू इज़ लाइक वी कैन अटैच इट विद द top end, and then accordingly we can select the label how much we want, we can select, and then we can give the force. So basically अगर बात करते हैं तो so this is what, see, so if you want to increase the force we can put it at 4, that means 200 Newton force will be applied as a thrust. So I can feel very hard force now for the adjustment. So this is a very good tools to adjust the spine, and it is being used by a chiropractor, physiotherapist, and mainly we are using for the chiropractic adjustment. Thanks for watching. Please like, share and subscribe my YouTube channel Physio Mayank.